हेलो गाइस, वेलकम टू जीपीयू गेमर। आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे कॉस्मिक बाइट का ब्लैक आई ZK-011। इसमें देखिए फ्रेंड्स, इसमें आपको ये सब फीचर्स मिल जाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें 104 की तो खैर होती है, और ब्लैक कलर ब्लैक है, वेट इसका ये है, और LED RGB है, और ब्रेडेड केबल मिल जाती है हमें इसके अंदर। और फ्रेंड्स, इसकी प्राइसिंग देखिए बॉक्स पे कितनी ज़्यादा लिखी हुई है, जबकि आप अगर इसको खरीदेंगे, ऑनलाइन परचेस करेंगे, तो इसकी प्राइस आपको मिलेगी 3700 रुपये, जो कि काफ़ी महंगी है। आप इसलिए मैं सजेस्ट करूँगा आपको यही कि आप इसको ऑफलाइन मार्केट में खरीदें, तो आपको ये मिल जाएगा आराम से 3000 के अंदर। अगर आपकी बार्गेनिंग स्किल अच्छी है तो आप और कम करा सकते हैं। मैंने इसको 2900 में लिया है इसको। तो फ्रेंड्स, हम इसको अनबॉक्स करते हैं, इसकी सील ब्रेक करते हैं पहले। मेरे पे रीज़न नहीं है तो इससे करना पड़ेगा हमें। एक मिनट, ऐसा हटाना पड़ेगा ना। तो फ्रेंड्स देखिए, ये हमारा अनबॉक्स हो गया। काफ़ी तगड़ी पैकिंग कर रखी थी उन लोगों ने। इसमें हमारा मिला था हमें कीबोर्ड। फ्रेंड्स ये देखिए, इसको बंद करता हूँ। जैसे फ्रेंड्स ये देखिए, जो हमारा पाम रेस्ट होता है अलग से, जो हमारे हाथों को रिलैक्स फील कराता है, टैपिंग कराता है, उसमें इसको अभी दिखाता हूँ। आप एक करके इसको पे रखते हैं। ये आपका यूज़र मैनुअल है, इसको रख लेने से काम आएगा बाद में। बॉक्स को रखते हैं हम साइड में। फ्रेंड्स ये देखिए, ये हमारा पाम रेस्ट होता है कीबोर्ड में। आप इसको डी अटैच भी कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात के अंदर ये है कि अगर आपको यूज़ करना है तो करो, नहीं तो डी अटैच करके साइड में दे देते हैं। काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। स्केचेस तो नहीं है इसमें, सही है, बिल्कुल ग्लॉसी फिनिश में। इसको साइड में रखते हैं और आपको कीबोर्ड दिखाता हूँ मैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये है हमारा फुल्ली RGB मैकेनिकल कीबोर्ड। ये देखिए फ्रेंड्स, क्या देखा, ये देखिए कितना तगड़ा लग रहा है देखने में। फ्रेंड्स देख रहे हैं आप। अब ये देखिए, इसकी ब्राउन स्विचेस कीज़ हैं, काफ़ी हैवी है, देखने में अच्छा है। इसकी क्वालिटी, साउंड क्वालिटी देखिए आप, दबाने में कितनी साउंड क्वालिटी कितनी अच्छी आ रही है दबाने में। इसकी फ्रेंड्स मैं आपको अभी थोड़ी देर में इसकी RGB लाइटिंग दिखाता हूँ। ये देखिए, हमें यहाँ पर स्टैंड मिल जाता है इसका, जो हम 2 बार इसको कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से। 2 बार नहीं फ्रेंड्स, एक ही है इसका एडजस्टमेंट। कॉस्मिक बाइट की ब्रांडिंग दी गई है। सीरियल नंबर हमारा ये है, ठीक है फ्रेंड्स। ये देखिए, वायर्ड मैकेनिकल कीबोर्ड। तो फ्रेंड्स मैं आपको इसकी RGB दिखाता हूँ इफेक्ट। फ्रेंड्स ये देखिए, हम अपना इसके अंदर पाम रेस्ट कैसे लगा सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ लगा के। एक मिनट, कैसे लगेगा। यहाँ से लगेगा, देखा नहीं इसको, यहाँ से लगेगा। यहाँ से लगाना पड़ेगा, एडजस्टमेंट होती है इसके अंदर। तो फ्रेंड्स ये देखिए, हमारा पाम रेस्ट लग गया। उसका साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। इसमें दबाने आप देखो ना, अलग ही फील आएगा। दिस इज़ अ फुल्ली मैकेनिकल कीबोर्ड। दिस इज़ द पावर ऑफ मैकेनिकल कीबोर्ड। फ्रेंड्स ये देखिए, इसमें आपको बहुत सारे RGB इफेक्ट मिल जाते हैं। फ्रेंड्स इसकी स्पीड आप कंट्रोल कर सकते हैं 4 टाइम में। देखिए फ्रेंड्स, अभी नॉर्मल है, ये देखिए फ्रेंड्स, फिर मीडियम है, और ये देखिए उससे थोड़ा सा हाई, फिर देखिए मैक्सिमम स्पीड। और फ्रेंड्स इसकी आप ब्राइटनेस भी 4 टाइम कंट्रोल कर सकते हैं। ये देखिए, ये है बंद है, सबसे पहले बंद है, फिर से हल्की सी है, फिर है मिनिमम, फिर है मीडियम, फिर है हाई,
उसका देखिए फ्रेंड्स ये वाला इफेक्ट।